दोस्तों, हुडेड पिटू नाम की ये चिड़िया दिखने में छोटी और काफ़ी खूबसूरत होती है, लेकिन इसके जहर से इंसान की पल भर में मौत हो सकती है। वैसे तो दुनिया में इसकी 6 प्रजाति पाई जाती है, लेकिन हुडेड पिटू उनमें से सबसे खतरनाक है। अगर इस चिड़िया के चोंच या पंजे से खरोच भी लग जाए, तो बॉडी का वो पार्ट सुन्न हो जाता है। और अगर जहर बॉडी में ज़्यादा फैल जाए, तो इंसान की वही मौत हो सकती है या लकवा मार सकता है। ये दुनिया का पहला ऐसा पक्षी है जो जहरीला है। इसी की वजह से हुडेड पीटीओ को गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में नाम दर्ज है। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करिए।